A very good morning to all of you. Welcome you all in class 12 economics. So as you know that from the previous few classes we are continuously studying the chapter 10, that is comparative development experience of the India and its neighbor. So comparative development experience of the India and its neighbors. Okay. So the heading or as well as the chapter that we are continuously studying, that is comparative development experience of India and its neighbors. Okay. So, in the neighbors, we are studying about the China and Pakistan. China and Pakistan, we will discuss. Okay. So in this that we have already discussed about the data development path, a snapshot view, development path of China, development path of Pakistan, comparative analysis with reference to the demographic indicators GDP and HDI. So in the last class, till the topic that is demographic indicators and the growth indicators, we have already discussed in the last class, right? So in today's class, we are going to discuss about the human development indicators. Okay? So what are the different human development indicators and from which kind of different indicators we measure the development of any country, and after that we will discuss the development strategies of the neighbors, basically China and the Pakistan, and the performance of analysis. Okay? So all these we are going to discuss. So firstly, we will start with the human development indicators. So let's get started. So the topic is here, that is human development indicators. Human development indicators, right? So one of the most important indicators to study the human development is human development index. ठीक है, अगर हमें कोई भी important human development को पढ़ना है, study करना है कि human development, तो उसके लिए क्या है, that is human development index. So higher the value of HDI, मतलब अगर जो value है, value of HDI. So if the value of HDI higher, the value of HDI, so it implies the higher growth and development of a nation. And higher the value of the HDI, so that there will be growth and development of a nation. ठीक है, तो जितना ज्यादा value HDI होगी, उतना ज्यादा growth and development of a nation भी. ठीक है, so ये सारे कंसेप्ट थे. अब हम लोग क्या करेंगे, कुछ इंडिकेटर्स को देखेंगे. ओके, सो वी विल टेक सम इंडिकेटर्स टू मेजर इट. तो वी विल मेक अ टेबल हियर, हम लोग एक टेबल को ड्रॉ करते हैं, उसमें सारी इंफॉर्मेशन का. सो द डेटा इज ऑफ द 2015 to 18 से 18 के बीच का ये.
data is given. Items, India, China and Pakistan. India, China and Pakistan. Right? So first one is, that is Human Development Index value, HDI. Human Development Index value. So the value is India is 0.647, 0.758, and 0.560. It is of Pakistan. अभी हम लोग पहले data लिख लेते हैं, फिर हम लोग पूरा इसका discuss करेंगे. Next one is, that is RAN. So rank, so when we talk about the rank in the 2015, between the 2015 and 18, so it was 129, 85 and 152. Next one is, that is life expectancy. Life expectancy at birth. Years of schooling, mean years of schooling, gross national income per capita, gross national income per capita. Next one is people below the poverty line. People below the poverty line, it is given that the in the percentage form. Percentage form mein de rakha hai 2011. Okay. Then the next one is, that is IMO, infant mortality rate. Infant mortality rate. ये क्या होता है per 1000 life में कितने जो infant है उनको कितनी death per 1000. Next one is maternal mortality. मतलब मदर कितनी है जिनकी डेथ होती है. नेक्स्ट वन इज, दैट इज पॉपुलेशन यूजिंग बेसिक सैनिटेशन. पॉपुलेशन यूजिंग बेसिक sanitation. Okay. Population using basic sanitation, it is given in percentage form per lakh per 1 lakh life. Population using basic drinking water. Right? Next one is percentage of under
सारे क्या हैं इंफॉर्मेशन, ये सारे एच डी आई इंडिकेटर्स हैं जिसके थ्रू ये मेजर किया जाता है कि कौन सी कंट्री में कितना ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया है और उनकी रैंक और उनकी वैल्यूज कितनी है। ठीक है, सो इसमें देखते हैं पहले सारे वैल्यूज को फिल करते हैं हम लोग। सो नेक्स्ट वन इज 69.4, 6.5, 2018 HDI for India, China and Pakistan were 0.647, 0.758 and 0.560 respectively. So accordingly, these countries were ranked 129, 85 and 152. So the various indicators, but these are what are HDI values. इनको वैल्यू तो देखिए सबसे ज़्यादा सिर्फ चाइना का है एंड देन इंडिया एंड देन पाकिस्तान, और रैंक भी क्या है इसकी ऑल ओवर द कंट्री 85 रैंक, इंडिया 129 एंड पाकिस्तान इज 152। ओके, सो इसके डिफरेंट इंडिकेटर्स हैं जिनके थ्रू हम लोग मेजर करेंगे एंड द फर्स्ट वन इज दैट इज लाइफ एक्सपेक्टेंसी। ओके, सो लाइफ एक्सपेक्टेंसी को देखते हैं। Life expectancy refers to the average number of years for which people are expected to live. Okay? So life expectancy क्या है? Life expectancy is basically average number of years है, average life है years की for which people are expected to live. जिनसे people से expect किया जाता है वो कितने years life रहेगी उनकी, and the a country which provide better civic amenities and health facilities secures higher level of expectancy for its citizens. ठीक है, जो कंट्री है जो प्रोवाइड कर रही है बेसिक सारी फैसिलिटीज, हेल्थ की फैसिलिटीज, वो क्या है उनकी कंट्री की लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होती है, वो ज़्यादा होती है। सो चाइना है दी हाइएस्ट लाइफ एक्सपेक्टेंसी, चाइना की लाइफ एक्सपेक्टेंसी सबसे ज़्यादा, अराउंड एवरेज लाइफ पीपल यहाँ पे 77 है, इंडिया की अराउंड 70 है और पाकिस्तान की 67। ठीक है, सो नेक्स्ट वन इज दैट इज मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग। मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग देखते हैं, तो इट इज द कैलकुलेशन ऑफ द एवरेज नंबर ऑफ ईयर्स ऑफ एजुकेशन रिसीव्ड बाय द पीपल बेस्ड ऑन एजुकेशन अटेनमेंट लेवल ऑफ द पॉपुलेशन कन्वर्टेड इनटू ईयर्स ऑफ स्कूल। ठीक है, ये क्या होता है, कैलकुलेशन होता है इसका एवरेज नंबर ऑफ ईयर्स, कितने ईयर्स तक बच्चों ने स्कूलिंग की है, रिसीव बाय द पीपल बेस्ड ऑन द एजुकेशन अटेनमेंट लेवल, उनका लेवल क्या है ऑफ दी पॉपुलेशन कन्वर्टेड इन टू दी ईयर ऑफ स्कूलिंग। तो ये डेटा दिखा रहा है कि
इंडिया में क्या है, इंडिया में 6.5% है, चाइना में 3 ईयर्स 7.9 है और पाकिस्तान में ओनली 5.2%। नेक्स्ट आता है दैट इज GNI पर कैपिटा, ग्रॉस नेशनल इनकम। ओके, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट और इनकम पर कैपिटा कितनी है। सो हायर पर कैपिटा इनकम GNI प्लेज अ मेजर रोल इन इंक्रीजिंग द HDI फॉर अ नेशन। ठीक है, किसी भी कंट्री का पर कैपिटा GNP क्या होता है, वो ज़्यादा होता है, चूंकि देयर इज ग्रोथ इन डेवलपमेंट ऑफ आवर नेशन। सो इन 2018 चाइना की GNP क्या थी, 2018 का डेटा है, चाइना की GNP वॉज 16,127, वेयर एज GNP ऑफ इंडिया इज 6,829 एंड पाकिस्तान वॉज जस्ट 5,109 रिस्पेक्टिवली। ओके, नेक्स्ट वन इज दैट इज पीपल बिलो द पॉवर्टी लाइन, पॉवर्टी लाइन के बिलो कितनी पीपल है। सो इट इज गिवन इन दी परसेंटेज फॉर्म और 2011 का ये डेटा है। अब आप देखो इंडिया में अराउंड 60.4% पीपल आर पुअर एंड ओनली आप चाइना में देखो 77% जो पीपल है वो क्या है, पॉवर्टी लाइन के बिलो है और पाकिस्तान में 46.4। अब यहाँ पे देखो इंडिया पाकिस्तान में भी सबसे ज़्यादा किसमें हैं। नेक्स्ट आता है दैट इज इन्फेंट मॉर्टिलिटी रेट। इन्फेंट मॉर्टिलिटी रेट इट रेफर्स टू द नंबर ऑफ इन्फेंट डाइंग बिफोर द रीचिंग 1 ईयर ऑफ एज पर 1,000 लिव बर्थ इन अ ईयर। पर 1,000 लिव बर्थ में कितने बच्चे ऐसे हैं जो उनकी डेथ हो जा रही है बिफोर रीचिंग दी 1 ईयर, 1 ईयर के होने के पहले कितने बच्चे 1,000 में उनकी डेथ हो जा रही है। सो लो IMR वुड इम्प्लाई दी, लो IMR वुड इम्प्लाई दी बेटर हेल्थ केयर फैसिलिटी एंड इम्प्रूव सैनिटेशन एंड हाइजीन। अगर IMR क्या होगा वो कम होगा तो क्या शो करेगा, उस कंट्री में जो हेल्थ फैसिलिटीज है वो अच्छी है और सैनिटेशन एंड हाइजीन इज ऑल्सो गुड। सो IMR इज लोएस्ट इन चाइना। चाइना में देखिए आप इन्फेंट मॉर्टिलिटी रेट, चाइना में क्या ओनली 8.5 बच्चे हैं जो 1,000 में क्या हो रहे डेथ हो रही है। वहीं आप इंडिया में देखोगे तो 29.9 समथिंग क्या है, 30% क्या है, 30 per 1,000 लिव बर्थ में डेथ हो रही है और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा है, इट इज़ अबाउट 57.2। जो ये शो कर रहा है कि पाकिस्तान में जो भी हेल्थ की फैसिलिटीज़ है वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, सैनिटेशन भी अच्छा नहीं है, हाइजीन भी अच्छा नहीं। ठीक है, नेक्स्ट है दैट इज मैटरनल मॉर्टिलिटी, मतलब ऐसी मदर जो प्रेगनेंट है बेबी को बॉर्न करते टाइम उनकी डेथ हो जाती है, तो पर लैक लाइफ में इसको देखते हैं। सो हाई मैटरनल मॉर्टिलिटी रेट वुड इम्प्लाई फेलियर ऑफ अ कंट्री टू प्रोवाइड सफिशियंट एंड कॉम्पिटेंट हेल्थ फैसिलिटीज ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ। ठीक है, अगर किसी भी कंट्री में मैटरनल मॉर्टिलिटी रेट क्या है वो ज़्यादा है, वो ये शो करता है कि कंट्री का फेलियर शो करता है कि प्रोवाइड सफिशियंट कॉम्पिटेंट हेल्थ फैसिलिटी, कि कोई भी वुमेन को है जो बर्थ को बॉर्न कर रही है चाइल्ड बर्थ को, वो उस केस में उनमें क्या है कि उनको प्रॉपर सैनिटेशन और सफिशिएंट और कॉम्पिटेंट हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं है, दैट्स व्हाई द वुमेन आर डाइंग एट दैट। ठीक है, सो फॉर 1 लाख बर्थ, 1 लाख बर्थ में 27 वुमेन डाई इन चाइना। ठीक है, 1 लाख बर्थ अगर बच्चों के हो रहा है तो फिर 27 वुमेन क्या है डाई कर रही है, 1 लाख में इंडिया में 174 और पाकिस्तान में 178। ठीक है, नेक्स्ट वन इज दैट इज एक्सेस टू दी बेसिक सैनिटेशन। बेसिक सैनिटेशन पॉपुलेशन कितने लोग का एक्सेस है परसेंटेज में है। सो इंडिया सक्सेस टू प्रोवाइड बेसिक सैनिटेशन फैसिलिटीज टू दी सिटीजन इज लेस देन चाइना। ठीक है, जो भी इंडिया का सक्सेस है बेसिक सैनिटेशन प्रोवाइड करने का वो चाइना से कम है। सो इंडिया हैज़ बीन एबल टू प्रोवाइड सैनिटेशन फैसिलिटीज़ टू 60% ऑफ इट्स पॉपुलेशन। जो इंडिया है वो अपनी टोटल पॉपुलेशन, टोटल जो भी कंट्री की पॉपुलेशन है उसमें 60% लोगों को ही वो क्या है सैनिटेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड कर पा रही है। चाइना में देखिए 75% को और इंडिया पाकिस्तान में भी इंडिया की तरह 60% पीपल गेट दी बेसिक सैनिटेशन फैसिलिटीज। नेक्स्ट वन इज एक्सेस टू दी बेसिक ड्रिंकिंग वाटर। बेसिक ड्रिंकिंग वाटर में क्या है,
So it refers to the percentage of population that has a reasonable access to the water, जो लोगों के पास एक एक्सेस है वाटर का, फ्रॉम टैप वाटर हो गया या हैंडपम्प के वेल के थ्रू. सो एंड इज एबल टू ऑप्टेन एटलीस्ट 20 लीटर्स पर पर्सन पर डे. और ये ऑप्टेन क्या है कि 20 लीटर्स पर पर्सन उस पर डे को उसको अडॉप्ट हो, उसको मिले, नॉट अडॉप्ट, उसको मिले. सो 93% पॉपुलेशन इंडिया हैज एक्सेस टू इम्प्रूव वाटर सोर्स. ठीक है, इंडिया में आप देखोगे 93% पीपल हैं जिनको वाटर का एक्सेस है, और अराउंड 96% चाइना में और 91% पाकिस्तान. सो पाक ओके. सो नेक्स्ट वन इज दैट इज परसेंटेज ऑफ द अंडर नरिश्ड चिल्ड्रेन. ठीक है, अंडर नरिश्ड चिल्ड्रेन, अंडर नरिश्ड चिल्ड्रेन कितनी वो है. सो उसमें कह रहा है कि अंडर नरिश्ड चिल्ड्रेन रिफर्स टू द परसेंटेज ऑफ द चिल्ड्रेन विच इज अनेबल टू कंज्यूम एडिक्वेट. ठीक है, अंडर नरिश्ड चिल्ड्रेन मतलब कि वो चिल्ड्रेन जिनको क्या है एक एडिक्वेट डाइट नहीं मिल पा रही है. ठीक है, सो 95.1% ऑफ पॉपुलेशन एज्ड 15 एंड अबव आर लिटरेट इन चाइना. चाइना में देखोगे यस परसेंटेज ऑफ अंडर नरिश चिल्ड्रेन इन इंडिया इज 37.9%. इंडिया में जो 37.9% चिल्ड्रेन ऐसे हैं जो क्या है उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है. चाइना में कितने 8.1 है और पाकिस्तान में 37.6. ओके, लास्ट वन है इसमें दैट इज एडल्ट लिटरेसी रेट. एडल्ट कितने हैं वहाँ पे जो लिटरेट हैं. सो एडल्ट लिटरेसी रेट इज़ द रेशियो ऑफ द लिटरेट एडल्ट पॉपुलेशन टू द टोटल एडल्ट पॉपुलेशन. ठीक है, टोटल एडल्ट पॉपुलेशन जितनी है उसमें से कितने ऐसे हैं जो लिटरेट हैं. ठीक है, कंट्री में तो 95% एजेस अबव लिटरेट इन द चाइना. चाइना में क्या है एडल्ट लिटरेसी, चिल्ड्रेन ऐसे हैं सॉरी एडल्ट हैं जो के पास है, और वेयर एज ओनली 62.8% यहाँ पे कितना है 62.8% ऐसे हैं जो इंडिया में लिटरेट हैं. और व्हेन वी टॉक अबाउट द 54.7% ऐसे हैं जो पाकिस्तान में लिटरेट हैं. ओके, 54.7 इंडिया में 62.8 एंड पाकिस्तान सॉरी चाइना में 95.1. ओके, सो एज पर द ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2014 के अकॉर्डिंग ये सारा डेटा था जिसमें इंडिया चाइना पाकिस्तान का क्या हुआ है कंपैरिजन हम लोग ने किया है कि कितना उन लोग के यहाँ कौन सी रैंक है, क्या वैल्यू है, कहाँ कहाँ पर उनका डेवलपमेंट है, कहाँ कहाँ पर वो स्टैग्नेशन के सिचुएशन है. नेक्स्ट है दैट इज लिबर्टी नेक्स्ट इज दैट इज लिबर्टी इंडिकेटर्स. सो इसमें क्या है लिबर्टी इंडिकेटर्स में दैट इज इन डीलिंग विथ और मेकिंग जजमेंट on such questions, however, we should also note a problem while using the human development indicators given above with convention. ठीक है, कह रहा है कि डीलिंग में अगर कोई भी जजमेंट हम लोग करते हैं जो ऊपर हम लोगों ने सारे एच टी आई इंडिकेटर्स को पढ़े, सो वी शुड ऑल्सो नोट दी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स. और भी हम लोगों को कुछ ऐसे इंडिकेटर्स लेने चाहिए जिसके थ्रू हम लोग उसको मेजर करते हैं. सो दिस ऑकर्स बिकॉज ऑफ दीज आर दी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स बट दीज आर नॉट सफिशियंट. ये सारे हमें पता है, ये सारे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स हैं बट दे ऑल आर नॉट सफिशियंट, ये सफिशियंट नहीं है. सो अलॉन्ग विद दीज वी
ऑल्सो नीड वॉट मे बी कॉल्ड एज ए लिबर्टी इंडिकेटर. हमको इन लोग के साथ जो एच डी आई इंडिकेटर्स पड़ा है उनके साथ कुछ ऐसे और इंडिकेटर्स को लेना चाहिए जिसको हम लोग लिबर्टी इंडिकेटर्स बोल रहे हैं. सो वन सच हैज एक्चुअली बीन एडेड टू अ मेजर ऑफ द एक्सटेंट ऑफ द डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन इन द सोशल एंड पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग. ठीक है, हमको कुछ ऐसे भी मेजर्स इंडिकेटर्स लेने चाहिए जो इंडिविजुअल का ये शो करे कि उनका डेमोक्रेसी में कितना पार्टिसिपेशन है. ठीक है, डेमोक्रेसी पार्टिसिपेशन सोशल और पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग में कितना है. सो सम ऑब्वियस लिबर्टी इंडिकेटर्स लाइक दी मेजर्स ऑफ द एक्सटेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन गिवन टू द राइट ऑफ द सिटीजन्स. कुछ भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन मिल रहा है जो भी राइट्स है सिटीजन्स को और द एक्सटेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन जो कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू उनको प्रोटेक्शन मिल रही है उनकी जुडिशरी को रूल ऑफ लॉ को हैव नॉट बीन इंट्रोड्यूस सो फार. ये सारी चीज़ों को क्या है इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है. सो विदाउट इंक्लूडिंग दीज एंड गिविंग दैम ओवर राइडिंग इम्पोर्टेंस इन द लिस्ट द कंस्ट्रक्शन ऑफ द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स मे बी सेट टू बी इनकम्प्लीट एंड इट्स यूजफुल लिमिटेड यूजफुलनेस लिमिटेड. तो अगर हम लोग बात करते हैं कि इन सारी चीज़ों को अगर हम इग्नोर करते रहें जुडिशरी रूल ऑफ लॉ कॉन्स्टिट्यूशन लोगों की लिबर्टी डिफरेंट राइट्स तो अगर एच डी आई इंडिकेटर्स को लेके तो ह्यूमन डेवलपमेंट को अगर हम शो करेंगे कि इफ एनी इंडिविजुअल हैव नो राइट टू टेल समथिंग और टू हैव द एजुकेशन और द रूल ऑफ लॉ और द जुडिशरी सो दैट्स वी कैन से दैट द ह्यूमन डेवलपमेंट इज इनकम्प्लीट एंड इट्स यूजफुलनेस इज ऑल्सो दी. सो देर शुड बी सम लिबर्टी इंडिकेटर्स फॉर दी डेवलप. ओके, तो ये क्या थे आपके डिफरेंट इंडिकेटर्स थे. इंडिकेटर्स में क्या क्या थे आपके कंपैरेटिव एनालिसिस पढ़ा था उन्होंने विथ रेफरेंस टू दी डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स. डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स में क्या क्या लिया उन्होंने एस्टिमेटेड पॉपुलेशन ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन सेक्स रेशियो फर्टिलिटी रेट अर्बनाइजेशन. ओके, सो आफ्टर दैट ग्रोथ इंडिकेटर जीडीपी में दिया था ग्रोथ रेट ऑफ जीडीपी और सेक्टर्स वाइज कितने कॉन्ट्रीब्यूशन हुए हैं. नेक्स्ट था एच डी आई पढ़ा हम लोगों ने आज और लिबर्टी इंडिकेटर्स. तो सो देर आर सम क्वेश्चंस विच इज गिवन हियर दैट इज फाइव ईयर प्लान्स. सो वी कैन राइट डाउन ऑल दीज. There's a fill in the blanks given here. First, 5-year plan of this question is given here that the first 5-year plan of dash commenced in the year 1956. Okay, kiska first 5-year plan commenced hua tha 1956 mein abhi china aur the pakistan hame pata hai. First 5-year plan india ka start hua tha 1951 china ka start hua tha 1953 aur pakistan ka 1956. So there will be pakistan, right? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज गिवन हियर दैट रिफॉर्म्स इन पाकिस्तान.
क्या कह रहा है इसमें, रिफॉर्म इंट्रोड्यूस हुआ था किस कंट्री में, इंट्रोड्यूस हुआ था 1978। सो यू नो दैट चाइना, क्यों, बिकॉज जो रिफॉर्म इंट्रोड्यूस हुआ था किसमें, इंडिया में, इट वॉज इन 1991, पाकिस्तान में इन 1988, और चाइना में कब हुआ था, इन 1978। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट योर टुडेज क्लास, वी विल कंटिन्यू टू स्टडी दिस टॉपिक इन नेक्स्ट क्लास ऑल्सो। थैंक यू।